चिड़ियाघर में बाड़े में कूदे युवक को बचाने के लिए 2 शेरों को मारी गोली। सैंटियागो, चिली के एक चिड़ियाघर में आत्महत्या के इरादे से शेरों के बाड़े में कूदे युवक को बचाने के लिए 2 शेरों को मार दिया गया। चिड़ियाघर प्रशासन ने अपने फेसबुक पृष्ठ पर लिखा, एक शख्स शेरों के बाड़े की छत पर पहुंच गया और चारदीवारी तोड़कर अंदर घुस गया। उसने शेरों के पास पहुंचने से पहले अपने कपड़े उतार दिए। स्थानीय टेलीविजन नेटवर्क टीवीएन ने कहा कि शख्स लबादे के साथ बाड़े में गया, जबकि अन्य रिपोर्टों के मुताबिक वह आत्महत्या के इरादे से वहां गया था। उसके पास से आत्महत्या का नोट बरामद हुआ है। बाड़े में कूदने के बाद युवक पर 2 शेरों ने हमला कर दिया। इसके बाद चिड़ियाघर प्रशासन ने शेरों को गोली मारने का फैसला किया। टीवीएन ने चिड़ियाघर अधिकारी के हवाले से बताया, ये शेर पिछले 20 वर्षों से अधिक समय से हमारे साथ थे। युवक को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। चिड़ियाघर सप्ताहांत में खुल रहा, लेकिन शेरों के बाड़े को जांच के लिए बंद कर दिया गया है।